कफ एंड कोल्ड की अभी ज़्यादा समस्याएं चल रही है। कफ, कोल्ड और आँखों के कंजक्टिवाइटिस से रिलीफ पाने के लिए आप लगाएं भ्रमर मुद्रा। कैसे और कितना समय लगाना है ये जानेंगे। हमारे दोनों हाथों की तर्जनी अंगुली को अंगूठे के बेस पर रखें और मध्यमा उंगली के नाखून के पास में अंगूठे को के पोर को टच करें। बाकी की उंगलियों को बिल्कुल सीधा रखना है। इस प्रकार से इसे पूरे दिन भर में 20 मिनट के लिए लगाएं, जिससे आपको कफ कोल्ड में बिल्कुल राहत मिलेगी। आँखों के कंजक्टिवाइटिस में भी इससे रिलीफ मिलेगा और कंटिन्यू लगाते हुए प्रॉब्लम पूरी तरह से दूर हो सकती है। धन्यवाद।